दूध पिया क्या? ब्रेकफास्ट हो गया? नहीं, अभी तक कुछ भी नहीं खाया। यहाँ पे सिर्फ कॉर्नफ्लेक्स है, वो भी पता नहीं कौन सा फ्लेवर, चॉकलेट फ्लेवर नहीं है। बोल खाएगी? आज मम्मी ने छोले टिक्की और चटनी बनाई है, तो लेकर आओ। यस प्लीज। अच्छा विंटर, पापा के लिए भी ले आना, वरना उन्हें भी कॉर्नफ्लेक्स खाना पड़ेगा। अब पापा ट्राई करो। आइए आइए ना पापा। खाना खाना खाना, वाइफ्स का ब्रह्मास्त्र है खाना।